कोई टीम में कुछ बोला क्या? हाँ शायद से लास्ट में बोला ना। कौन बोला? साइको? ना ना मैंने नहीं बोला। किसी के साथ ग्लिच हो गया है क्या? मालूम नहीं भाई, अजीब सा आवाज था। अजीब कौन सा। सा आवाज था? ये टीम है। Marked a location. I got supplies. मुझे एक बात बताओ, सब मुझे क्यों मारते? मैंने क्या किया? मैंने क्या किया? ये उनके मुंह पे उठ रहे हो। चलो मैंने बात करी ना। मेरे को तो स्कैरब भी नहीं मिली है यार। पर बता। आज क्या हुआ? 4-5 घर घुस मार के बहुत इधर रही के है। I ना। got supplies. मार। 4-5 घर घुस के और 2-3 टीम मार के उसके बाद स्कैरब उठा रहा हूँ मैं। तो बोला मेरे पे ऑलरेडी है। मैं लूट रहा हूँ थोड़ा सा, मेरे पास टाइम है। मैंने हम्म। Watch out. Awesome. हाँ मैं एंगल देखने के लिए ऊपर से स्क्रीनशॉट एक भी नहीं दिख रहा। आ रहा हूँ, क्लोज आ रहा हूँ मैं। जेडन अकेले में चाहिए। ट्रिपल पे 3 बंदे हैं। एक सेकंड रुकना। हाँ हाँ हाँ। इस वाले Watch एक out. मिडल में भी देखा, एक मिडल में भी देखा। 2 मिनट रुक जाओ, जेडन मैं नीचे से आ रहा हूँ। दोनों वेयर हाउस में बंदे हैं और दो अलग एक स्क्वाड मिडल के में हैं। दिखा। वही। Awesome. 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 एक और होना चाहिए। इधर 8x 6x 3x सब कुछ गिरा है यहाँ पे। I got supplies. हाँ, कौन सी तो डिनर में इनको दिखा रहा हूँ यार। आओ सिटी चला जाए।
लेके आऊं इनको? ले आओ ले आओ। मैं सिटी के उस पे होल्ड कर रहा हूँ, क्या बोलते हैं, हाँ हिल पर। मेरे को क्यों लग रहा है और बंदे हैं यहाँ पे और मैं अभी मरने वाली हूँ। ठीक हो लोग क्या आएंगे, जहाँ तक आएंगे जोन के बाहर है, बट आने जोन चाहिए। जिंदा तो एक आध रहेगा मेरे को लग रहा है। सब लूटेड है। कहाँ दिख पाता है? तो ब्राउ रुको, हम उतरे इधर ही थे। फाइट हो रही है, चल चल। ये बात है। Watch out! खेला इसमें राइट से आजो, राइट से आजो। अरे Watch out! सॉरी। आजो राइट से आजो। आजो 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 आजो, चलते हैं। एक नॉक फिनिश किया। फर्स्ट वाले की टीम, उसी का टीममेट है। ओ करो उसे। कहाँ पे नॉक किया था? आगे बढ़ रहे हैं। अरे यार अरे बता के बेंचो। जाओ ना। ग्राउंड पे ही है क्या? हाँ ग्राउंड पे होते हैं दोनों। मेरे ऊपर है, हाँ चल। बॉडी ऊपर चला गया। छत पे नॉक है। रुको एक्सीडेंट होने Awesome! मत जाओ मत जाओ मत जाओ। अच्छा, Awesome! Thanks! दिख रहा है मुझे। फर्स्ट फ्लोर के सीढ़ियों पे Marked a location. नेड कर रहा हूँ। क्लिप से दिख रहा है। Awesome! Thanks! उसने वो किया, लोटा मारा। अच्छा तुमने मारा। पीछे कूदा है। Awesome! हो रहा है हो रहा है हो रहा है। रुक जाओ रुक Thanks! जाओ रुक जाओ। अब चलो चलो। नहीं नीचे दिख वाले रहा फ्लोर पे मुझे होता है, वो ना क्लिप से फ्लोर पे भी। होता है, फ्लोर पे होता है। वो इधर Marked पे a ही है क्या? location. हाँ फर्स्ट फ्लोर में कहीं पे है क्या? फर्स्ट फ्लोर में डब्बे जो ग्लिच हो रहे हैं। नहीं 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 Watch टॉप पे out! टॉप मेरे को कुछ तो डब्बे पे ग्लिच हो रहे हैं यार, समझ में नहीं आ रहा लेकिन सारे फ्लोर चेक करो तो ग्लिच हो रहा है। सीढ़ियों पे छोड़ो रहने दो भाई, एक बंदे के चक्कर में ना लोड लग जाएगी। तो 6x तो चाहिए ना, इधर पड़ा दिख रहा है मेरे को। एक्स्ट्रा तो उठा लेना। 6 ये बग्गी इसकी Marked a हाँ। location. लगी तो अपनी है। भाई वो छत वाले को 6 बहुत लो। गंदा नौकरी हुआ है। हाँ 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 हाँ। टैक्स यूज करना चाहिए मुझे वैसे। एक्स्ट्रा है नहीं। Awesome! Thanks! मैं फोरस कर रहा हूँ ना आजकल, एक्स्ट्रा पड़ा हुआ था।
एक गाड़ी ढूंढ लो। लास्ट चाहिए। लो बैटरी 20% आ गया। बस ये वो Watch उठा लें out! सीधा से स्पून। मैंने साइको अपना पेट दुख के आ गया। हाँ वही अब कोई कैंपर न मिल जाए। नहीं नहीं कुछ नहीं हो। जॉगिंग अरे भाई बैठा है यहीं पे। अरे कहाँ पे रुको। होल्ड यहीं करो बगल में थोड़ा, फॉल बैठा बैक है। वगैरह भगाओ उसको थोड़ा अपने पीछे। मैं आ रहा हूँ, बैठो जल्दी। पास इतना हीलिंग दो है। हैं भाई माँ कसम। आ गया मैं, आ गया बस आ गया। थोड़ा ना वो करो, बचाओ। उसी के घर में होगा हाँ ना ये स्टैंड सामने दिला। सिक्स बिल्डिंग Watch out! अच्छा पीछे है। हाँ दो हैं। अटकाओ मत, आजा। Awesome. हाँ हाँ, एक ऑफिस तुमने देखा, हमने दो ही थे ना। ये दो ही थे, दो को फुटा रहा था। चलो, किसी पे बूस्टर्स हैं? मेरे पे ओ भी हम इसमें चल रहे हैं। इसमें भी है, इसमें भी। रुक जाओ, मार के उठाने पड़े। मैं पे गैस का नाम मैं फेंक नहीं सकता। हाँ मैं भी गैस का नहीं बनती। फिर पता है। कितना डालसा उसी वो में भर। आपने बस कहा आ गया गैस मैं। का देना था। अच्छा भर दो, हाँ ठीक है ये लो, ये लो। मैं डाल दे ये रहा लो, हूँ गैस कंट्रोल पे। चलो अभी मत डालना। ठीक है। सीधा सीधा स्कूल से होते हुए ना इस पे चल लो। हाँ स्कूल में बंदे थे, कीड़े, फाइट हो रही थी जब मैं हाँ आ रहा स्कूल था। स्कूल पे चलते हैं। उसके बाद सीधा भगाते भगाते चलेंगे कीड़े पे। अब भर दो तो। चलो। ना ना अरे नहीं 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 नहीं, नहीं। इधर Watch out! ये ओपन में देखो। लेफ्ट में रोक रहा दो हूँ मैं है, इनकी। एक पेड़ पे है। Marked a ठीक location. है, लोग तो इनको मार देंगे। ये लो मारो। अरे मेरी गर्लफ्रेंड ये एक्सूट वाला है। अबे खाना बैठना वो दो। भाई, बुलिंग भाई। ऊपर स्मोक हुआ है। Marked a location. Awesome. खाना नंबर बैठना। Awesome. ऊपर ले रहा हूँ सीधा। दो पत्थर पे है। नहीं पे पत्थर कुछ भी नहीं, है। स्मोक में आ गया था यार।
एक भी किल नहीं मिली पता है, सबको मारा। मेरे को उठा लिया गाड़ी में। अरे मैक्स ग्लेशियर है उस पे। मारो मारो। आओ चलो। गैस नहीं उठा ड्रॉप पे ले रहा हूँ। Awesome. ये ऑफ है। Thanks. चलो भाई। दो ही थे। What the fuck? नाम उठाना है, 2 मिनट रुक जाओ। बेचारे परेशान हो गए हूँ। कीड़े पे ले लो। कीड़े पे तो कोई नहीं होगा, या स्नाया में होगा। प्राइवेट रहा। ए भाई Marked a location. राइट में लेफ्ट में मेरा पे है क्या? अच्छा राइट में जा रही थी। वो गई, वो उधर गई। किधर? Watch यहाँ out. Marked a location. एक सामने Watch भी है, out. आसिया। किस साइड यार? एक से एक जगह मार दो। यासना है, यासना है, यासना Watch है। out. आ रही है। अबे Awesome. Awesome. किसको मिले? मुझे बेटा एक ही मिला लेकिन। हाँ मेरे को आमो उठाना है। यासना है, आमो खत्म। ये तो कैंप करके बैठेंगे उधर वाले। ये सामने से आके लगते ही देखिए ना। मेरे को आमो खत्म। 26 ammo। अरे कोई मैंने शॉप से ले ली जा रहा हूँ। आओ बहुत फ्यूल है इसमें। शॉप होते हुए चलो बेटा। बेटा मेरे पास फ्यूल भर लेता हूँ। मेरे पास गैस कैन था। एक मैं भर रहा हूँ। अरे ठीक है, आ जाओ। 2 गैस कैन आ जाओ। आ जाओ इसमें। अच्छा मैं इनकी क्रेट लूट रहा। भर रहा हूँ फ्यूल। अरे ये लो शॉप वॉप तो गई जाए। दूसरी आप लोग अच्छा यहाँ पे मिल जाएगी। हम तो फॉरेस्ट में बंदे आ रहे हैं इस आसपास से। वो देख बगल में हाँ, गाड़ी। ये तीन नो के लास्ट 3 नो के आ गया आ गया आ गया। घर के अंदर। Marked a वन location. Watch out. ये भी लो दो तो किए यहाँ पे। Watch नहीं out. पड़ी। Okay. दोगे एक रिवर हो गया। हाँ दोनों बचे हैं। एक रेव नहीं हुआ, वो heal कर गया। Awesome. अरे Awesome. ऑलरेडी नहीं हुआ। Awesome. नहीं, 2 आ गया बोल रहा हूँ। बढ़िया। Awesome.
चूतिया मोली कर राइट जाऊंगा मैं। Awesome. Awesome. मैं कवर दे Awesome. रहा, आप लोग हील करके सबको। हील कर रहा हूँ। चिल मार। सब रहे हो गया। कटाए। Awesome. Awesome. ग्राउंड फ्लोर Thanks. पे मोलिया देख के, और ऊपर निकल रहा हूँ मैं नेड। Awesome. Thanks. नॉक वाला नॉक वाला नहीं, मरा। नॉक वाला गया। अभी अरे मार मोली की चूत नेट गया Okay. ऊपर। बहुत बढ़िया। Awesome. Thanks. यार वो Excellent गलत work. गलत को Awesome. फिनिश दे गया भाई। इनको फिनिश दे दिया बैन का लैंड। Awesome. Thanks. कहाँ पे है? नीचे हो नीचे। Awesome. Awesome. Thanks. ये मैसेज शो ना यार, तेरा बट रहा है Okay, यार, बंदे को लगेगा awesome. वरना। चलना। बोल रहा हूँ मैसेज शो ऑफ रख, सारी गोलियां उनको लगेगी अलग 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 अलग। तो फिर तेरा डैमेज भी कैसे लग रहा है सर? अरे बिठा के लेके जा, बिठा के लेके जा, बिठा के लेके जा। Okay. हील कर रहा हूँ। ला मैं चला दूंगा। अरे बैंडेज मारना, इतना कुछ हो गया। वाह। क्या दिख रहा है? अरे उतर के दोनों को दिए यार मैंने। रुको ना, उस पर रुको ना। Awesome. Watch out. कर हिल कर जल्दी से। एक और गाड़ी। उस पर रुकिए। हिल करो जल्दी। हाँ। बैठ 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 बैठ। क्या मार? अंदर हो, अंदर हो, अंदर हो, अंदर हो। और चेंज कर नंबर 3। कर दे। क्या मारा है भाई Okay. इसने? सीधा है। उसकी एक गोली से हेड पड़ी है सीधा। मैं नहीं बचती। आओ लेफ्ट से। स्मोक करूं क्या? करना है क्रॉस। कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, कर रहा हूँ। ले। अरे आर पार ना होगी ये मोदी बहन। भाई मोली आ गई बहन की लोड़ी यार। हट गया हूँ फिर भी पड़ी है। उसको रह दे कि इधर आ जियो। एक स्मोक कर लिया बीच में क्रॉस करने से पहले। Awesome. Awesome. Excellent work. जल्दी आना पड़ेगा।
नंबर 3 स्मोक फेंकियो, नंबर 4 भाग के आइयो, जेडन भाग के। अरे छोड़ दे, ये तो ये कर ले पहले। अच्छा बाहर है देख। अरे अरे चलो खा लिया। एक तो मेरे को मौली लग गई बहन की रोड़ी। पता नहीं उसके तरफ, दूसरी तरफ वो वॉल पे मौली है बहन की रोड़ी, सर बताऊंगा।